जज साहब, मंदिर में मुझे भगवान कहते हैं और बाहर देखते ही मार देते हैं। अगर मैं पूजने लायक हूँ तो जीने लायक क्यों नहीं? जज साहब, मंदिर में हमारी पूजा होती है और बाहर हम भूखे रहते हैं। गांव में आए तो भगाए जाते हैं। जज साहब, शिव के द्वार पर मेरी पूजा होती है और सड़कों पर मुझे मारा जाता है। अगर भक्ति सच्ची है तो जीने का हक मुझे क्यों नहीं? जज साहब, मुझे इंसाफ चाहिए। भूखे पेट जीना भी एक सजा है। बस इतना चाहता हूँ, हमें भी इंसाफ मिले। मेरी आप सबसे विनती है, हमें मारिए मत। हम जानवर हैं, खुद अनाज उगाने की ताकत नहीं रखते। जितना हो सके उतना हमें भी खाना दे दीजिए।